हेलो एवरीवन, वेलकम टू एयर क्रिएटर। आज मैं टोटल कॉस्ट ऑफ सॉकर, एक्सेल रॉड एंड फ्रंट बुशेस का प्राइस बोलूँगा। अब देख रही है वो जो बुश एंड सॉकर एंड एक्सेल रॉड का चेंज हुआ था वो प्रीवियस वीडियो में है। आज मैं इसका टोटल प्राइस बोलूँगा। जो दो फ्रंट सॉकर था उसका सिर्फ हाइड्रोलिक का प्राइस 3300 पर पीस था, फ्रंट सॉकर दोनों का। एंड फ्रंट बुश किट का प्राइस था 1750 एंड लिंक रॉड जो था उसका प्राइस था 1170। ये टोटल कॉस्ट एंड और एक था उसका प्राइस 1500 था। टोटल नियर अबाउट 11,000 के आसपास हमारा काम हो गया था। जो शोरूम में 30,000 बोला था।